हाँ जी बेटा, सो कंटिन्यूइंग दिस फर्दर, ऑलरेडी वी हैव डिस्कस्ड अबाउट द ऑर्गेनिजम्स एंड पॉपुलेशंस, अबाउट देयर ग्रोथ मॉडल्स आल्सो वी हैव डिस्कस्ड, दैट इज व्हेन द रिसोर्सेज आर अवेलेबल एज इन द लिमिटेड और इन द अनलिमिटेड फॉर्म, व्हाट विल बी द रिएक्शंस ऑफ द पॉपुलेशंस, वेदर दे ग्रो इन अ प्रॉपर पैटर्न और व्हाटसोएवर द पैटर्न दे आर फॉलोइंग. सो दैट इज द ग्रोथ मॉडल्स, द टू टाइप्स ऑफ द ग्रोथ मॉडल्स दैट आर एक्सपोनेंशियल एंड द लॉजिस्टिक ग्रोथ मॉडल्स. ठीक है, कमिंग टू द नेक्स्ट इज द पॉपुलेशंस इंटरैक्शंस. Population interactions. Living in a population, how do the organisms interact in a particular community, or not in a particular community we say, but in a particular ecological area. ठीक है, तो जो interactions हो रही हैं, मतलब एक organism दूसरे की presence में कैसा behave कर रहा है, कैसे interact कर रहे हैं, friendly interact कर रहे हैं या फिर animally, like थोड़ा animatically वो fight कर रहे हैं एक दूसरे के साथ, तो depending upon how they are basically interacting with one another. So this gives rise to this particular topic, that is of the population interactions. Okay? So there are number of the population interactions that we have to study from here in this chapter. This is say the population interaction, and the benefit is given or the harm is given to the species, those who are in interaction. Okay? कौन सी interaction है और उसमें दोनों का behavior कैसा है, ये हम study करें. तो उसके हिसाब से there is mutualism. The mutualism is the one in which it is a symbiotic association in which both the organisms, they are benefited in the presence of one another. They are species A serving in some way to the B, and B is also serving in some way or the other to the species A. So both are benefiting one another, and we call this particular interaction as the mutualism or symbiosis, symbiotic association. Then there is opposite, exact opposite to this, that is the competition. Competition of the two species that never leads the benefit to any of the two species. जो भी दो species involve हो रही हैं, उनमें कभी भी competition से कोई भी फायदा किसी को भी नहीं होता है. Competition that always leads to the extinctions, or we can say that is basically harming the other organism. It may also lead to the extinctions also, but it basically harms the other living organisms. So that is why these are the under competition, the organisms, they will be not benefited, and hence they will be simply harming one another. Okay. Now coming to the next, that is the predation. Predation is an interaction. Predation is a third type of an interaction in which the organism, that is a predator, is there and a prey is there. Okay. प्रिडेटर प्रे में हमेशा एक ऑर्गेनिज्म को फायदा होगा, दूसरे को नुकसान होगा. वन इज ऑलवेज गोइंग टू बी बेनिफिटेड एंड अदर इज ऑलवेज गोइंग टू बी एट लॉस. ठीक है, सो दैट इज अ प्रिडेटर प्रे रिलेशनशिप. व्हाट इज अ प्रिडेटर, कैन एनीवन प्लीज टेल मी व्हाट इज अ प्रिडेटर? द वन हु इज गेटिंग ईटन बाय अनदर, और द वन हु इज ईटिंग अनदर ऑर्गेनिज्म? व्हाट इज अ प्रिडेटर, व्हाट्स अ प्रे? हाँ जी, एनीवन काइंडली रेज योर हैंड प्लीज. Who is getting benefit, either the predator or a prey? ये मुझे बताइए. Who is getting the benefit in this particular interaction, either a predator or a prey? Raise your hands. Shivam, Mansi, Anji beta. Anji, Shivam, बोलो. बताओ. प्रेडेटर को बेनिफिट होगा. बेटा योर वॉइस इज नॉट क्लियर, प्लीज स्पीक लाउडली, बोलो. कैन यू से? नो आंसर. चलो, प्रेडेटर इज द वन व्हिच इज ईटिंग द प्रे, वी कैन से दिस. ठीक है, तो सिंपली प्रेडेटर्स बेसिकली एक फूड चेन है, फूड चेन का पार्ट है, जिसमें आप लोगों ने देखा कि देयर इज फूड चेन में क्या होता है, पहला प्रोड्यूसर होता है. Producer is eaten by the primary consumer. It is further eaten by the secondary consumer. ठीक है, so यहाँ पे हम क्या relation पढ़ रहे हैं? हम predator का prey से relation पढ़ रहे हैं. हम herbivore का omnivores का नहीं पढ़ रहे हैं. हम plants की eating की बात नहीं कर रहे हैं. हम ये कह सकते हैं कि अगर इसमें ये organism prey है और दूसरा predator है, तो predator को फायदा हो रहा है ना. This is eating the prey. Prey उसका खाना है, predator वो organism है जो उसको खा रहा है. तो अगर ये प्रेडेटर ऑर्गेनिज्म हमारा सेकेंडरी कंज्यूमर लेवल पे है, तो ऑब्वियसली प्राइमरी कंज्यूमर लेवल वाला ऑर्गेनिज्म जो है वो प्रे होगा. ठीक है, ऑल्सो जो प्रेडेटर्स, अच्छा मैं आपको ये भी बताना चाहती हूँ, जो आपके सैम्पल पेपर क्वेश्चंस है ना,
उसमें जरूर एक नजर मारना बेटा अच्छे से, ठीक है, क्योंकि वहां पे ये वाले लिंक्स हैं, इस तरह के आपके अंडरस्टैंडिंग पार्ट्स हैं, वहां पे कुछ भी क्रैमिंग क्वेश्चंस ऐसा आंसर मुझे मिला ही नहीं कि जो क्रैम करके आप आंसर लिख सको, ठीक है. यू हैव टू, यू आर गिवन विद अ लॉन्ग यू कैन से क्वेश्चन, एंड देन यू हैव टू फिगर आउट टू विच टॉपिक दे आर लिंकिंग यू, एंड देन यू विल बी लिंकिंग दैट पर्टिकुलर कंटेंट इन योर माइंड, एंड देन यू विल बी क्रिएटिंग एन आंसर. विल बी डिस्कसिंग द सैम्पल पेपर वेरी शॉर्टली, ठीक है, बट डिस्कशंस जो आपकी सैम्पल पेपर में होंगी वो आपके बेसिक्स की होंगी, वो आपके क्रैम्ड पोर्शन की नहीं होंगी, ठीक है, मतलब लर्निंग पार्ट की नहीं होंगी, वो सिर्फ अंडरस्टैंडिंग्स की होंगी, ठीक है. सो विच पॉपुलेशन इज केप्ट अ चेक बाय विच पॉपुलेशन, टेल मी विच ऑर्गेनिज्म इज कीपिंग अ चेक ऑन द अनदर ऑर्गेनिजम्स पॉपुलेशन. विच ऑर्गेनिज्म is keeping an eye on or which organism checks the population of another organism, keeps a check on the population of another organism. No answer. Anji, try the answers beta. Anji Shivam, bolo. Human predator prey ki population par kya rapport hai? Awaaz itni slow kyun ho gayi aapki? Kahan pe bol rahe ho? दोबारा बोलो मैम. प्रीडेटर जो होगा वो प्रे की पॉपुलेशन पर चेक रखेगा. हाँ, प्रीडेटर जो है वो प्रे की पॉपुलेशन पे चेक रखेगा. चेक रखने का मतलब क्या है कि प्रे का पॉपुलेशन आउट ऑफ ग्रोथ ना हो जाए, बहुत ज्यादा आउट ऑफ कंट्रोल ना हो जाए, ओवर ग्रोथ ना हो जाए, ओवर पॉपुलेशन ना हो जाए. सो इसीलिए प्रीडेटर्स क्या है उसको खाते रह रहे हैं. तो कीप अ चेक मतलब क्या है, दैट इज इट इज लिमिटिंग इट्स पॉपुलेशन. वेरी सिंपल आंसर्स विल डेफिनेटली बी वेरी सिंपल, बट योर क्वेश्चंस आर गोइंग टू बी द टिपिकल वंस, ठीक है. क्वेश्चन जो होंगे आपके वो थोड़े से घुमावदार होंगे, थोड़े से समझने वाले होंगे, बट ऑफकोर्स योर दिस क्वेश्चंस दे विल बी जस्ट अ बिट डिफिकल्ट अंडरस्टैंडिंग टाइप, बट अदरवाइज योर आंसर्स विल बी वेरी वेरी सिंपल. ओके, नेक्स्ट इज द केस ऑफ द पैरासिटिज्म. अब पैरासिटिज्म में भी हमारे पास सेम ऐसा ही है प्रेडेशन वाला, तो दिस इज पैरासिटिज्म. पैरासिटिज्म पैरासिटिक इंटरेक्शन, पैरासाइट and a host. Who is going to be benefited? One is going to be benefited, another is going to be harmed. Who is in this interaction benefited and who is getting harmed? In parasitism, batao. Who gets the benefit and who gets the harm? Always Shivam is raising the hand. Others, what are you doing? Mansi, Varun, Gitesh, Mankirat, kuch to bolo. Anji. Yes, Shivam, you tell me then. बोलो मैम. पैरासाइट बेनिफिट है और जो होस्ट है वो लॉस पे, क्योंकि उसका न्यूट्रिशन पैरासाइट ने सारा ले लेना ना. नहीं, हु इज गेटिंग बेनिफिट? पैरासाइट. पैरासाइट, यस, पैरासाइट इज गेटिंग द बेनिफिट एंड द होस्ट इज गेटिंग द हार्म. देयर आर सर्टेन पैरासाइट्स दैट व्हिच कंप्लीटली डिपेंड अपॉन देयर होस्ट, मींस दे आर कीपिंग अ प्रॉपर, यू कैन से नेगेटिव, दे आर प्रोवाइडिंग अ प्रॉपर नेगेटिव और हार्म टू देयर होस्ट, ठीक है. 100% पूरी तरह से डिपेंडेंट है जो होस्ट के ऊपर, फुल पैरासाइट्स, टोटल पैरासाइट्स जिसको हम बोलते हैं कस्टूटा जैसा. तो ये क्या है, ये पूरी तरह से डिपेंडेंट है अपने होस्ट के न्यूट्रिशंस के ऊपर. हमारे अंदर एक एंडो पैरासाइट है, कैन यू नेम इट, नेम वन एंडो पैरासाइट विच इज देयर विद इन अवर बॉडी, ह्यूमन इंटेस्टाइन. यस, एनीवन? गितेश. हाँ जी गितेश, बोलो. वो इंटेस्टी, स्मॉल इंटेस्टीन में होता है, टेप वर्म. दैट इज एस्कैरिस. इज इट टेप वर्म? नहीं मैम, वो पढ़ते तो होते हैं उसका सिर्फ. यस मैम, यस, एस्कैरिस. एस्कैरिस इज अ राउंड वर्म. ओके, सो दैट राउंड वर्म और एस्कैरिस, दैट इज एन एंडोपैरासाइट ऑफ द ह्यूमन बॉडी एंड दैट बेसिकली हेल्प्स, दैट बेसिकली हार्म्स द होस्ट, ठीक है. तो हमारी न्यूट्रिएंट्स जितनी जा रही है उसके ऊपर वो फीड करते हैं. इनिशियल स्टेजेस पे हम लोगों ने पढ़ा वो डिजीज के बारे में भी, इनिशियल स्टेजेस पे इतना ज्यादा हार्म नहीं है, लेकिन जब उनका ग्रोथ बहुत ज्यादा हो जाता है तो ये हमारी न्यूट्रिएंट्स को ही खाना शुरू कर देते हैं, जिसकी वजह से हमारे ऊपर वो न्यूट्रिएंट्स नहीं मिल पाती एंड द ह्यूमंस दे आर प्रॉपरली एट लॉस, ठीक है. द होस्ट ह्यूमन विच इज फीडिंग दोज एस्कैरिस, दैट वन इज प्रॉपरली एट लॉस. तो हु इज गेटिंग बेनिफिट इज अ पैरासाइट, हु इज गेटिंग लॉस इज अ होस्ट, ठीक है. सो अंडर दिस इंटरेक्शन वन हु इज गेटिंग प्रॉपरली बेनिफिटेड आर द parasites, because they are fully dependent upon their
होस्ट. ठीक है, नेक्स्ट इज द फिफ्थ इंटरेक्शन, दैट इज ऑफ द अमेंसलिज्म. अमेंसलिज्म एंड कमेंसलिज्म टू आर देयर. वन इज अमेंसलिज्म. अमेंसलिज्म में वन स्पीशी इज एट हार्म एंड अनदर स्पीशी दैट इज नीदर एट हार्म और नीदर एट नॉर एट द बेनिफिट. सो वी पुट अ जीरो. व्हाट इज द एग्जांपल फॉर दिस? एनीवन name any example, give any example where the interaction of the two organisms is there. One is being harmed and the another is neither harmed nor benefited. Anji, one is being harmed, another is neither harmed nor benefited. Amensalism, anyone can think of? And the last is commensalism. Anyone thinking of the interaction where one is getting benefited and another is neither being harmed nor nor benefited. दोनों में किसी का भी example बताइए मुझे. Amensalism, commensalism. हाँ जी. The interaction of the two species in which one is harmed and another is neither benefited nor harmed, or commensalism, one is getting benefit and other neither harmed nor benefited. हाँ जी शुभ. मैम अमेंसलिज्म में पेनिसिलियम जो ब्रेड मोल्ड के ऊपर हो जाता है तो उसके ऊपर उसको कोई फर्क नहीं पड़ता, सिर्फ उसके ऊपर मतलब उसको जगह मिल जाती है ग्रो करने की ना, एंटीबायोटिक जो होती है उसका, तो उसमें एक को फर्क हो गया. और कमेंसिलिज्म में मैम एक को शार्क की होगी और उसके ऊपर जो फिशेज लग जाती है तो वो फिशेज को तो फर्क पड़ता है, मतलब उनको जगह मिल जाती है, न्यूट्रिशन ले लेती है, शार्क को कोई फर्क नहीं पड़ता उनसे, वो प्रोटेक्शन लेते हैं, न्यूट्रिशन नहीं प्रोटेक्शन लेते हैं अंडर सरफेस पे. जो बड़ी फिशेज हैं उनके नीचे सरफेस पे ऐसे छोटी छोटी फिशेज जो हैं वो साथ में उनके लग जाती हैं. क्यों? क्योंकि उनको प्रोटेक्शन मिल जाती है अपने प्रीडेटर्स से, है ना, वो प्रे की तरह हर्ट ना हो जाए तो ले ली ना जाए. तो उसके लिए क्या है, वन आर गेटिंग बेनिफिट, मतलब अगर कोई शार्क फिशेज हैं, बड़ी फिशेज हैं, और दूसरी इसके नीचे नीचे ऐसे जल के उसके साथ साथ जा रही हैं, स्विम कर रही हैं, दे आर फीलिंग प्रोटेक्टेड. सो दीज ऑर्गेनिजम्स आर गेटिंग बेनिफिटेड एंड द फिश शार्क फिश दैट इज सॉरी नॉट हार्म्ड, नीदर हार्म्ड और नॉट बेनिफिटेड इन द प्रेजेंस ऑफ द अनदर ऑर्गेनिज्म. दूसरे ऑर्गेनिज्म की प्रेजेंस में ना इन शार्क्स को कोई फायदा हो रहा है ना नुकसान हो रहा है, लेकिन दूसरों को फायदा हो रहा है, वो प्रोटेक्शन ले रहे हैं. अमेंसलिज्म का एग्जाम्पल आपकी बुक्स में नहीं है, लेकिन यहाँ पे हम एग्जाम्पल लेके चलते हैं दैट ऑफ द एंटीबायोटिक्स. जब ये बनी थी तो एंटीबायोटिक्स का जब ही क्या कहते हैं इन्वेंशन हुआ था, जब वो बनी थी, पेनिसिलियम बना था, तो फ्रॉम पेनिसिलियम नोटेटम पेनिसिलिन फर्स्ट एंटीबायोटिक जो आइसोलेट हुआ था, उसके कंडीशन में क्या था, देयर वॉज अ कल्चर, देयर वॉज अ कल्चर, दैट कल्चर वॉज बेसिकली हैविंग द बैक्टीरियल ऑर्गेनिजम्स. इसके ऊपर क्या लगे हुए थे, बैक्टीरियाज. जब फाइलोकोकस का कल्चर बना रहे थे ना अलेक्जेंडर फ्लेमिंग, ठीक है, तो उन्होंने क्या किया, इस बैक्टीरियाज को ग्रोथ कर रहे थे, लेकिन इसके साथ साथ एक मोल्ड भी ग्रो हो रहा था, ठीक है, वो माइक्रोस्कोपिक है तो दिख नहीं रहा था, लेकिन मोल्ड था, ठीक है, उसी कल्चर मीडियम के ऊपर, उसी न्यूट्रिएंट्स के ऊपर मोल्ड ग्रो हो रहे थे, फंजाई मेंबर्स. इन्होंने क्या किया, इन्होंने कुछ केमिकल्स सिक्रीट किए, वो केमिकल्स तो बाय चांस उनके अपने केमिकल्स थे जो बैक्टीरियाज को हार्म पहुंचा रहे थे, बैक्टीरियाज को किल कर रहे थे, पर क्या इसको कोई फायदा दे रहे थे, ये अपने फायदे के लिए उनको किल कर रहा था, नहीं, ये तो अपने से ग्रो हो रहा था, ये तो अपने के लिए ग्रो हो रहा था, न्यूट्रिएंट मिला, एनवायरनमेंट एक्सपोजर उनको उस टेम्परेचर का मिला, मॉइस्चर मिला, और ये माइक्रोब जो है, फंगल माइक्रोब जो है, वो अपनी ग्रोथ देने शुरू हो गए. तो यहाँ से आइडेंटिफिकेशन हुई पहली एंटीबायोटिक की, पेनिसिलिन की, जिसको आइसोलेट किया गया था बाद में. लेकिन अगर आपको एग्जाम्पल देना हो अमेंसलिज्म का, तो आप अमेंसलिज्म में बोलेंगे दिस एग्जाम्पल, that is on the culture plates of the bacteria, the growth of the mold, that is the relation of the amensalism, that shows the population interaction in the form of amensalism, that is the bacterias, they are getting harmed because of the secretion from the molds, but the molds themselves, they are neither harmed nor benefited in the presence of the bacterias. Bacterias koi harm nahi kar rahe the unko, है ना, ना ही कोई फायदा पहुंचा रहे थे, ठीक है. सो दैट आर द एग्जांपल्स. इवन यहाँ पे म्यूचुअलिजम्स वगैरह में भी आप लाइकन्स का सिम्बायोटिक एसोसिएशन या माइकोराइजल एसोसिएशन यहाँ पे समझा सकते हो, जो हमने प्रीवियस चैप्टर्स में भी पढ़ा हुआ है. प्रेडेशन प्रे इज ओके. पैरासिटिज्म में भी हमने एग्जाम्पल्स पढ़ी. सो दीज आर सम ऑफ द एग्जाम्पल्स ऑफ योर, दीज आर द सम ऑफ द इंटरेक्शंस फ्रॉम योर बुक, एंड द वन एग्जाम्पल विच इज नॉट गिवन दैट इज ऑफ द अमेंसलिज्म. यू प्लीज राइट इट. एनी कंफ्यूजन टू एनी वन? Your time is also over. So tomorrow we'll start with the next
chapter, that is microbes in the human welfare. And today I'll be sending you the assignment questions from this chapter also. Okay, so please do the questions, go through those questions. If you have any of the queries in those questions, then I'll be sending you the answer key also. One day after, I'll send you the answer key also, or some days later. And if possibly you are still having any confusions, you can please ask and discuss in the class. Okay. First wala assignment aap logon ne kar liya hua hai, biodiversity and its conservation maine bheja tha. Nahi kiya. Uske answers maine send kar diye the, shayad mujhe exactly yaad nahi. If not, then please message me. I'll send the answers for that also, and I'll also send the answers for this. Okay. So thank you so much. God bless you all. Goodbye. Have a great day. Bye-bye.